लालदीप जी, आपका फोन आया है। कृपया करके अपना फोन उठा लीजिए लालदीप जी, किसी को आपसे बहुत ही अर्जेंट बात करना है। मिस्टर लालदीप, प्लीज पिकअप द कॉल। लालदीप जी प्लीज अपना फोन उठा लीजिए, आपका फोन का घंटी बज रहा है। हेलो मिस्टर लालदीप, आप कहाँ पर हैं? अभी तक आप फोन नहीं उठाएं, जबकि आपका फोन बहुत ही देर से बज रहा है। मिस्टर लालदीप जी प्लीज अपना फोन उठा लीजिए आप।